तो अभी करवट लो साहब, मैं करवट लो भाई साहब, इधर आ जाओ, थोड़ा आगे आ जाओ साहब, आगे ये छोड़ दो साहब, थोड़ा ऊपर सीधे से पकड़िए साहब, इधर से आइए ऐसे एकदम, ल्यू छोड़ो साहब, ल्यू छोड़िए साहब, ल्यूज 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 छोड़ो साहब, ल्यूज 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 ल्यू छोड़िए साहब, ल्यू पैर सीधा करो साहब, साहब को हम दे रहे हैं फुल बॉडी एडजस्टमेंट। साहब ल्यू छोड़ दीजिए साहब, ल्यू छोड़ो साहब, ल्यू छोड़ दो एकदम, ल्यू छोड़ो साहब, एकदम ल्यू छोड़ो, ल्यू छोड़ो साहब, ल्यूज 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 एकदम ल्यू छोड़िए साहब, ल्यूज ल्यूज ल्यूज, एकदम ल्यूज छोड़िए साहब, ल्यूज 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 ल्यूज, खड़े हो जाओ साहब, चप्पल देना साहब को, ल्यूज छोड़ देना बॉडी को, ल्यूज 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 ल्यूज, यही है मैं ऐसा, ये ना सब, हाँ बस यही है अंगूठा सब हैंड से मेरे हाथ पे लॉक करो, बिल्कुल ल्यू छोड़ो साहब, ल्यू छोड़िए साहब, इधर रहने दो साहब, ल्यू छोड़ो, देखो सब निकला, इससे ज़्यादा असर होगा, ये कीजिए साहब, ल्यू छोड़ो साहब, ल्यू छोड़िए, ल्यू छोड़ो साहब, ल्यूज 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 एकदम, ल्यू छोड़ो साहब, टाइट नहीं करना इसको, छोड़ दो, ऐसे रखना, बस ऐसे ऐसे आँख लगा कर रखना, बाकी ल्यू छोड़ दो, ल्यूज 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 ल्यू छोड़ो साहब, ल्यूज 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 एकदम ल्यूज साहब, ल्यूज ल्यूज, नीचे नीचे हाथ करो, नीचे हाथ करो, बिल्कुल ल्यू छोड़ दो, ल्यू छोड़े साहब, ल्यूज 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 ल्यूज, हम लोग में सांस लो साहब, आप इधर बैठो साहब, इधर बैठ जाओ, उधर बैठो साहब, ये करो साहब, हाथ इधर लॉक करो साहब, नहीं फिंगर लॉक करो, सामने जाओ, एकदम थोड़ा ऊपर करो, एकदम इसको ऊपर करो, हाथ पे ऐसे एकदम ल्यू छोड़ो साहब, हाथ को ल्यूज ल्यूज रखो साहब, ल्यूज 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 रखो साहब, देखो साहब, खड़े हो जाओ साहब, इसका कर दिया ना, इसका हो गया, इसका हो गया ना, इसका नहीं इसका कर, ये तो ल्यू छोड़िए, ल्यू छोड़िए सर, ल्यू छोड़ो सर, ल्यूज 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 ल्यू छोड़िए सर, ल्यूज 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 ल्यूज, देखो सर थोड़ा करके कैसा लग रहा है सर, अभी थोड़ा फ्लेक्स में है, हाँ साहब जी कैसा लग रहा है सर, अभी बहुत रिलैक्स महसूस कर रहा हूँ, रात से थोड़ा कंफर्टेबल हो रहा है, जी जी सर, अच्छा फील हो रहा है मेरे को, सर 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 कुछ मेरे व्यूअर्स को कुछ बोलना चाहोगे सर आप? बहुत अच्छा आपने सीखा है और आगे भी आप लोगों की सेवा करते रहें, बहुत अच्छा है ये, डॉक्टर से भी कई गुना अच्छा है। सर सर सर
तो दवाई से कुछ कोई मैं दवाई कोई इंजेक्शन वगैरह लगा रहा हूँ? नहीं, दवाई वगैरह आपने कुछ नहीं लगाया, लेकिन एक्सरसाइज करवाया आपने, सर जो भी आपने किया है। सर ये कैरोप्रैक्टिस है, ये एक आर्ट्स है, ये कला है, और इससे सर बहुत सारे लोगों को मैंने ठीक किया है। बाकी आपको बहुत अच्छा फील हो रहा है मुझे। सर ठीक हो जाएगा सर, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है सर, बहुत धन्यवाद आपको। ठीक है, थैंक यू।